कारण राजस्थान के बीकानेर, श्री डोंगरगढ़, लोनकरनसर से लेकर देशनोक, नोखा, नागौर, जायल, डीडवाना, कोचामन, लाडनू, सुजानगढ़, चूरू, सीकर, सरदार सेठ, तारानगर, रतनगढ़, पिलानी और बीकानेर के अलावा खाजूवाला और इसी के अलावा अनूपगढ़, रावला, गरसाना, पदमपुर, सूरतगढ़, गंगानगर, हनुमानगढ़, संग्रिया, साधुशेर से लेकर नागौर, डीडवाना और नावा, परबसर, मैकराना और साथ ही अजमेर, भीलवाड़ा, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़, उदयपुर के इलाके, टोंक, जयपुर, अलवर और भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर से लेकर इन क्षेत्रों के लिए लगातार आज 26 अप्रैल के दोपहर से और शाम के वक्त मौसम तेज आंधी और धूल भरी हवा